हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल फूडी शाइन। आज हम बनाना चिप्स बनाएंगे। इसे मैं माइक्रोवेव में 10 मिनट में तैयार करूंगी, बहुत ही कम तेल में। ये हेल्दी होता है, देखिए बहुत ही क्रिस्पी बनता है। आप ये बनाकर ज़रूर देखें। तो इसके लिए हम सबसे पहले बनाना लेंगे। ये कच्चे केले हैं जो कि मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाते हैं। सबसे पहले हम इसके छिलके निकाल लेंगे। देखिए, इस तरह से मैंने सारे केले के छिलके निकाल लिए हैं। अब इसे कुछ तिरछा रख कर काटेंगे। ये आप गोल भी काट सकते हैं, तिरछा भी काट सकते हैं। बस ये ध्यान रखिए कि इसे बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा मोटा नहीं करना है। बहुत ज़्यादा पतला रहेगा तो वो जल जाएगा, और बहुत ज़्यादा मोटा रहेगा तो वो ठीक से पक नहीं पाएगा। इस तरह से मैंने सारे केले काट कर तैयार कर लिए हैं। सबसे पहले जो हमें माइक्रोवेव पे तवा मिलता है, हम उस पे अच्छी तरह से तेल लगाएंगे। अच्छी तरह से तेल लगाने के बाद हम अपने केले चिप्स को एक एक करके इस पे रखेंगे। एक के ऊपर एक नहीं रखना है, सारे अलग अलग रहेंगे। ये कुछ इस तरह से मैंने सारे केले रख लिए हैं। अब इसे हम माइक्रोवेव में 10 मिनट के लिए माइक्रोवेव करेंगे। इसे 5 मिनट के बाद निकालकर हम इन केले के चिप्स के ऊपर भी थोड़ा थोड़ा सा तेल लगाएंगे। मुझसे ये पार्ट स्किप हो गया है, आप ज़रूर लगाएं। ये 10 मिनट के बाद कुछ इस तरह से दिखेंगे। इस पे आप नमक डालकर अच्छे से मिला लीजिए। ये हमारे केले चिप्स तैयार हो गए हैं। ये देखिए, बहुत ही क्रिस्पी बनता है ये। अब मैं आपको एक और तरह से केले चिप्स बनाकर बताती हूँ। इसके लिए मैंने आधी चम्मच हल्दी ली है। अब मैंने इसमें 1 चम्मच तेल डालकर इसे अच्छी तरह से मिला लिया है। इसे अच्छी तरह से मिलाने के बाद इसे हम केले में, हमने जो केले बचा कर रखे हुए थे उसमें डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से हाथों से मिला देंगे। वाले तवे पे तेल लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब इसे 10 मिनट के लिए हम माइक्रोवेव पे रख देंगे।
से तोड़ कर दिखाती हूँ कितनी क्रिस्पी बनते हैं ये। तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट्स पे ज़रूर बताएं। अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी।